देवा शपथ, इंजन रॉकेट के माफी उड़ रहा था, धका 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 धका, रोक नहीं सकता था, बर्फ थी ना। और फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली, फिर मैं स्टीयरिंग में उंगली डाल के जो चक्री घुमाई, रोड रोलर जगह पे घर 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 घर। क्या हुआ? तू तो रोलर से उड़ गया होगा। उड़ा तेरा बाप। अरे पब्लिक चिल्ला रही थी और रोड रोलर जाके पेड़ को लगा गचकन, पेड़ खाई में गिरा बचकन, फिर रोड रोलर जाके किनारे पे लटका। ये किनारे पे ये ऐसा बैलेंस, ये बैलेंस सब पब्लिक देख रही थी। मैं ऐसा निकल के किनारे पे संभल के आ गया। फिर PWT मंत्री आके मेरे को अवार्ड दिया। उधरिच उधर नहीं, 3-4 दिन बाद में आके दिया।